जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पाक बार जोन। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे, मज़े में होंगे। जो नए दोस्त हैं चैनल पे उनसे जनाब यही रिक्वेस्ट है कि यार चैनल को सब्सक्राइब किया करें, वीडियो को लाइक शेयर किया करें। और जिन दोस्तों ने हमारी वीडियो को लाइक करते हैं और चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों नंबर मैं हर वीडियो में बताता हूँ, फिर बता रहा हूँ 03019452 077। कार्गो हमारी आल पाकिस्तान है। शॉप की लोकेशन लाहौर समनाबाद, दूसरा गोल चक्कर है, उसके करीब गोगा नकीबिया मुर्ग चने वाला है, उसी गली के अंदर हमारी शॉप मौजूद है। दोस्तों आज वीडियो बनाने का मकसद ये है, काफ़ी भाई पूछ रहे थे यार कोई अच्छे से कैल्शियम और मिनरल्स जिसके अंदर कैल्शियम भी हो और मिनरल्स भी हों वो बताएं मुझे, और जो अफोर्डेबल हो। वैसे तो इंट्रा कालफ्लोर है, वो मल्टी कैल्शियम भी है, मल्टीविटामिन है, वो स्पेन की प्रोडक्ट है, इंपोर्टेड प्रोडक्ट है। उसके अलावा परवान प्लस आपको पता है रेगुलर आइटम है, मार्केट में 120-30 रुपये का मिल जाता है डब्बा, ठीक है। तो मैंने कहा आपको वो एक चीज़ दिखाएं जिसका मैं ख़ुद भी पर्सनली यूज़ भी कर रहा हूँ और जिसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। तो दोस्तों ये 1 किलो की पैकिंग है, इसको ज़रा क्लोज करके दिखाएं। ठीक है जी दोस्तों, ये 1 किलो की पैकिंग है, कैल्शियम प्लस मिनरल्स, ठीक है। अल्ट्रा पिजन एनर्जी कैल्शियम एंड मिनरल पाउडर है ये, ठीक है। 1 किलो वाली इसकी ये पैकिंग है, ठीक है दोस्तों। इसके ऊपर जो इसके फ़ायदे लिखे हुए हैं वो भी आप ज़रा क्लोज करके दोस्तों को दिखाएं, बाकी मैं पढ़ के भी बता देता हूँ। सबसे पहले जनाब ये परिंदों की, कबूतरों की हड्डियों को बहुत मजबूत करता है, इम्यूनिटी उनकी स्ट्रॉन्ग करता है। जो आपके बर्ड लके हुए झोले में जाते हैं या जो जिसको कहते हैं सीप निकलाना, सोकड़े की तरफ जाते हैं बीमारी में, उसमें जो विटामिन की कमी हो जाती है, पतली बीठे करते हैं परिंदे, उसके बाद जो वो बीमारी से निकलते हैं और उसको जो है ना रिकवर करने के लिए भी ये पाउडर बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। और आपके परिंदे का हाजमा बड़ा फिट रहता है, पोटा जाम नहीं होने देता। और जो कबूतर के जो बच्चे होते हैं छोटे, जैसे उनकी टांगें मुड़ जाती हैं, वो भी कैल्शियम की कमी की वजह से होता है, उस डेफिशिएंसी को भी पूरा करता है। बच्चों की ग्रोथ के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त इसका रिजल्ट है। और जो मादियाँ अंडों का साइज इनका छोटा रहता है, कच्चे अंडे उतारती हैं, एक अंडा दे रही हैं, एक कच्चा दे रही हैं, या एग शेल का मसला आ जाता है, उसमें भी बहुत ज़बरदस्त है। नर जो बूथ डालने से चला जाता है या फर्टेलिटी का इशू आता है, उसमें भी ये बहुत ज़बरदस्त जो है ना वो इस्तेमाल है इसका। आपने जो इसका इस्तेमाल करना है, पानी के अंदर ये इस्तेमाल नहीं होगा, ठीक है। ये बात गौर से सुन लें, कई भाई पूछ रहे थे यार पानी में इस्तेमाल करवाना है, नहीं, ये बिल्कुल भी आपने पानी में इस्तेमाल नहीं करवाना। आपने ये पाउडर अपने कबूतरों की तादाद के हवाले से, अगर आपके पास फ़र्ज़ करें 15-20 कबूतर हैं, तो आपने एक चाय वाला चम्मच जो होता है ना घर वाला, जो एक चाय वाला जो चम्मच किचन में मौजूद होगा, वो चम्मच आपने एक चम्मच एक मिट्टी की कुनाली लेके या कोई बर्तन लेके उसमें डाल दें, ठीक है। हफ्ते में 2 दफ़ा डाल दें, आपके कबूतर शौक से खा लेंगे। बस उतना एक डालना जितना वो आसानी से खा लें, खा तो वो लेंगे। और ये बेशक आगे उनके पड़ा भी रहे तो कोई मसला नहीं है, हफ्ते में 2 से 3 दफ़ा आप अपने कबूतरों को डालें। बहुत कमाल किस्म का इसका रिजल्ट है। मैं खुद अपने कबूतरों को डाल रहा हूँ। कल मैं इंशाल्लाह आपके साथ जाख के जो बच्चे कप्तान जी की तरफ से जो जोड़ा आया था ना, वो बच्चे माशाल्लाह उसकी पहली झोल आई है हमारे पास, तो वो बच्चों का भी मैं कल आपको शौक कराऊंगा और आपने वो देख के बताना है कि कोई बच्चा बड़ा छोटा तो नहीं है। आपको फ़र्क ही महसूस नहीं होगा अलग हमसे कि कोई बच्चा बड़ा है कोई छोटा है। बहुत ज़बरदस्त उनकी माशाल्लाह अप्लाई हुई है। मैं खुद ये पाउडर इस्तेमाल कर रहा हूँ, बड़ी अथेंटिक चीज़ है, कोई इतनी ज़्यादा कीमत नहीं है। कीमत जो इसकी है वो सिर्फ और सिर्फ 350 रुपया। ये दिखा दें ज़रा क्लोज करके, ठीक है दोस्तों। ये 350 रुपये का 1 किलो का ये पैकेट है। जिस भाई को चाहिए वो हमसे रब्ता करे। अल्ट्रा पिजन एनर्जी कैल्शियम और मिनरल्स, ये आपके बर्ड्स के कैल्शियम और मिनरल्स जो है ना वो पूरा कर देगा। ज़रूरी नहीं है ये आपने कबूतरों को भी देना, आप अपने जो घर में पेट्स हैं यानी जिनमें तोते आ जाते हैं, मुर्गियाँ आ जाती हैं, आप उनको भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। 350 रुपये का ये पाउडर है। जिस किसी भाई ने मंगवाना हो वो हमारे फ़ोन नंबर पर रब्ता कर ले, या दुकान पे आके लेके जाना चाहते तो शॉप से आके ले लें। तो ये एक छोटी सी वीडियो थी, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। हमारी वैसी शॉर्ट वीडियो होती है, टू दी पॉइंट होती है। तो दोस्तों इंशाल्लाह ताला कल आपको जाग के बच्चों का शौक करवाएंगे और वो दिखाएंगे उनकी माशाल्लाह अप्लाई कैसी हुई, क्योंकि मैं ये पाउडर खुद इस्तेमाल करवा रहा हूँ। तो इजाज़त दें, इंशाल्लाह ताला फिर नई वीडियो के साथ मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।